अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे। दोस्तों मैं भी ठीक हूँ, अल्लाह पाक का शुक्र है। दोस्तों मेरी गाड़ी में एक मसला आ रहा था केम गाड़ी का, जो कि अक्सर 125 में आता है, CG 125 में, और ये नए में भी आता है, पुराने में भी आता है। तो इसमें क्या होता है कि हम जब ये गिरारी जो केम गाड़ी है वो हम चेंज करवाते हैं तो इस पर अच्छे खासे हमारे पैसे लग जाते हैं। जिस तरह के मेरे लग चुके हैं 2 बार, 1 महीने में 2 बार मैं केम गाड़ी जो है वो सेट चेंज करवा चुका हूँ। अच्छे खासे पैसे मेरे लग चुके हैं, मतलब 6000 लगा केम गाड़ी जो है उस पर मजदूरी वगैरह डाल के। कभी कोई रिंग सील खोलने में तो डैमेज हो ही जाती है, तो इस तरह करके मतलब 8-10 हज़ार रुपये मैंने 2 बार केम गिरारे को चेंज करवाया है। 8-10 हज़ार रुपये मैंने ज़ाया किया। तो आज मैंने मिस्त्री को कहा कि जो है आपने मेरी मर्ज़ी से काम करना है, जो मैं कहूँगा उतना ही काम करना है और ये मसले का हल निकालना है। तो क्या किया दोस्तों हमने, आज मैं आपको बताता हूँ कि हमने केम गिराड़ी का जो मसला है उसको आखिरकार हमने कैसे सॉल्व किया। और अब जो है वो केम गिराड़ी का शोर भी बिल्कुल ख़त्म हो गया। पहले ये था कि जब नई भी डलवा करता था शोर रहता था, और जो है आपको पता है मैकेनिक आपको जो है वो उनकी कोशिश होती है कि वो पैसे बनाएं अपने। और ये चीज़ें मैंने मतलब मेरे साथ तो प्रैक्टिकल हो चुका है। बहुत से मैकेनिक लोग देख रहे होंगे, लेकिन वो कह रहे हैं कि हम ऐसे नहीं हैं। तो हर कोई ऐसा नहीं होता, पाँचों के नियम, कोई ऐसा होता है। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ कि मैंने होंडा वालों से ये काम करवाया सादिकाबाद थे, ठीक है। तो मैं किसी का मतलब नाम या किसी का वो नहीं करवा सकता। करा रहा होंडा की भी वो अपनी ब्रांच नहीं थी, उन्होंने अपना बोर्ड लगाया हुआ था कि हम जो है ना होंडा से हमने ट्रेनिंग ली हुई है, जो भी है वट एवर, जो हम किसी को नहीं करते। लेकिन कहने का मकसद ये है कि हम लोग एतमाद करके जाते हैं कि भाई इसमें ये मसला है, तो इसके मसले का हमें जो है ना वो सोल्यूशन बताया जाए। लेकिन क्या है कि वो मसला मतलब क्रिटिकली तौर पे नहीं देखा जाता और फ़ौरन कहा जाता है कि इसको रिप्लेस कर दें, इसमें केम गाड़ी ख़त्म है, फ़लाँ ख़त्म है, फ़लाँ सब ने डाल दिया जाता है। लेकिन मसला स्टिल जो है वो हमें रहता है और शोर रहता है। 125 का यही मसला होता है। अगर इंजन में मतलब साउंड मतलब नहीं है, शोर है, तो मज़ा नहीं है 125 का, रखने का ही फ़ायदा नहीं है, क्योंकि इसका जो है असल तो साउंड ही होता है 125 का। तो हमने क्या मतलब इसका रिज़ल्ट निकाला, शोर निकाला। तो मैंने आज जो है दोबारा मतलब मैं उसमें ले गया, क्योंकि जो है वो 7-8 दिन बाद ही केम गिराड़ी की बहुत ज़्यादा वो शोर आना शुरू हो गया था। तो उन्होंने मतलब केम गिराड़ी नई भी लगाई थी, सब कुछ किया था, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा। मैंने घर पे यहाँ जो है वो मैंने इसका साइड वाला में ये मैग्नेट टापा खोला था और साथ में देखा था कि इसमें ऑयल भी आ रहा था, और जिसकी वजह से वो मिसिंग भी कर रहा था बाइक। क्योंकि वो जब वो कॉइल में ऑयल आएगा तो ज़ाहिर बात है वो करंट पूरा नहीं होगा, तो मिसिंग होगी। मैंने चेक किया, जब स्टार्ट किया तो केम गिराड़ी की जो पिन है वो लूज़ होती, हिल रही थी। तो मैं समझ गया, क्योंकि मेरा भी तकरीबन जो है वो इसी फील्ड से ताल्लुक़ है, इंजीनियर इंस्ट्रूमेंट में हूँ। तो मैंने क्या किया कि उसको जब मैंने उसमें स्क्रू ड्राइवर से रोका तो उसका जो नॉइस है, उसका शोर जो है वो ख़त्म हो गया, ठीक है। जब मैंने फिर दोबारा उसकी सफाई करके मैग्नेट टापा ये वाला लगा के दोबारा मैं शहर चला गया मैकेनिक के पास। मैंने कहा भाई आपने जो गिरारी डाली है वो फिर ख़त्म हो गई। उन्होंने कहा जी नहीं, हम जो है ना अब जेन्युइन गिरारी आपको डाल के देते हैं। मैंने उनको कहा जी पहले भी आपने ये कहा था कि जेन्युइन गिरारी है, होंडा गिरारी है, आपने मतलब 2200-2300 रुपये की वो केम गिरारी सेट जो भी था जो है आपने वो लगा दी, ठीक है। अब आपने केम गिराइड नहीं चेंज करनी, ना ही ये खोलना है। उन्होंने कहा जी खोले बगैर नहीं मसले का हल होगा। मैंने कहा जी जो है अब इस पर बहुत पैसे लग चुके हैं, उससे फ़ायदा ही नहीं है, उससे बेहतर है जितना मैं काम आपको कहता हूँ वो आप उतना करें। उन्होंने कहा जी ठीक है, आप क्या कहना चाहते हैं। मैंने कहा जी ये आप तो टापा खोलें और जो इसका पिन है या तो इसमें बुश लगाएं या फिर पिन ओवर साइज़ कराएँ। तो उन्होंने कहा जी जो है वो बुश में लगाने में तो यार टाइम लग जाएगा, आप ये है कि पिन जो है ओवर साइज़ हमारे पास बनी हुई पड़ी होती हैं तो वो लगा देते हैं। तो जो है वो पिन हमने ज़ाहिर बात है वो फिर साइज़ उन्होंने मतलब मुख्तलिफ साइज़ की बना के रखी होती हैं, तो वो 1-2 लगाई, जिससे मतलब एक जो पिन है वो बिल्कुल फिट आ गई और उसमें बिल्कुल भी प्ले नहीं था। जैसे ही वो पिन लगाई और उसके बाद जो है वो हमने मैग्नेट कॉइल को हमने वॉश किया, उसमें से मोबाइल ऑयल निकला और वो बिल्कुल वॉश करके पेट्रोल से वॉश करके उसको ड्राई किया, तो दोबारा उसको फिट कर दी। फिट करने के बाद जब स्टार्ट करके मैं 14-15 किलोमीटर चला के मैं उसको घर भी आया हूँ, तो बिल्कुल साउंड मतलब बिल्कुल कोई शोर, कोई शराबा, कोई है ही नहीं, मतलब नॉइस बिल्कुल ख़त्म हो गई। ये वीडियो बनाने का जो टोटल मकसद था आपको बताने का, क्योंकि मैं तो कोई मैकेनिक नहीं हूँ, लेकिन आपको सजेस्ट कर सकता हूँ, क्योंकि एक एक्सपीरियंस है दोस्तों। हम प्रैक्टिकली अपने दोस्तों को शेयर करते हैं कि दोस्तों के जो है वो आपको इस चीज़ का पता चलता है कि आइंदा के लिए अगर आप भी काम करवाते हैं तो आपकी घर केम गिरारी बार बार
प्ले आ रही है। तो पहली बात है कि आपकी कैम गाड़ी का ख़राब हुई तो दूसरी बार अगर दूसरी बार डलवा रहे हैं तो कैम गाड़ी ख़राब होती है तब है कि उसका बुश ख़राब हो जाए या उसमें प्ले आ जाए दोस्तों, ठीक है, या उसके अंदर कोई वाशर वगैरह टूट गया जाए या मैकेनिक ने उसको फिटिंग में कोई प्रॉब्लम की है, फिटिंग ठीक ना की है तो तभी ख़राब होती है। उससे बेहतर है जब आप कैम गाड़ी डलवाएँ तो आप उनसे कहें कि भाई इसके जो प्ले है वो ख़त्म करें या बुश लगवाएं या ओवर साइज़ पिन डलवाएं, क्योंकि जो अगर उसी साइज़ की कैम गाड़ी डलवाएंगे जो कि ऑलरेडी पहले लगी हुई थी तो भाइयों 2-3 हफ्ते बाद आपकी कैम गाड़ी दोबारा शोर करेगी। और बहुत से लोग जो वीडियो देख रहे हैं उनमें से बहुत से लोगों का ये एक्सपीरियंस हो चुका होगा कि उनकी भी महीने में 2 महीने बाद 3 महीने बाद 2 बार 3 बार कैम गाड़ी जो ख़राब हुई होगी, जिस तरह की मेरे साथ हुआ है दोस्तों। ये खास तौर पर न्यू बाइक में तो नहीं होगा, ये 19, 20, 18 मॉडल में ये हो रहा है, तो मेरा ये 18 मॉडल है। तो इस तरह जो है आप इसी से बच सकते हैं। आप जब भी कैम गिरा रहे हैं तो उसको आप एक तो उसका जो टाइमिंग है 0-0 दोनों पे लिखा हुआ है, दोनों गिराने पे वो स्ट्रेट होनी सीधी होनी चाहिए। और उसके बाद जो है आपने पिन की जो वो प्ले है वो चेक करवा लेनी है, आपने खुद जो है वो चेक कर लेनी है मैकेनिक के साथ खड़े होकर। उससे बेहतर है आप जो है वो अच्छा मैकेनिक अच्छा वो करें ताकि आपको ये प्रॉब्लम ना आए। तो दोस्तों वीडियो बनाने का मकसद आप तक ये पैगाम पहुँचाना था कि आप अपनी बाइक की केयर जो है वो इस तरह कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक रखिए अपना ख्याल, अल्लाह हाफिज़। और मेरी नेक्स्ट वीडियो होगी कि आपके जो 1 to 5 होंडा है वो क्यों हीटअप होती है, उसका भी इलाज हमने जो वो ट्रीटमेंट वो कर लिया है कि भाई क्यों गर्म होती है, तो इसकी वजह जो है वो हम नेक्स्ट वीडियो में आपके तक पहुंचाएंगे इंशाल्लाह। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक रखिएगा अपना ख्याल, अल्लाह हाफिज़।